कभी कभी बस निकल जाना चाहिए शहर की भीड़ से दूर, जहाँ हो खुली सड़कें, ठंडी हवा और दूर तक फैले ये पहाड़। इन हरी भरी वादियों के बीच थोड़ा सा वक्त खुद के साथ। वो सफ़र, वो यादें, वो नज़ारे जो शहर में हम कभी नहीं देख पाते। इसीलिए बस चलते रहना है।